हेलो फ्रेंड्स, सर्दी ज़ुकाम से बेहाल, बार बार खांसी करके परेशान, तो डेफिनेटली ट्राई कीजिए हमारी ये कलर थेरेपी। तो मैं जो पॉइंट बताऊंगा वहाँ पे रोज़ सुबह उठने के बाद में कलर थेरेपी करनी है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो सुजोग एक्यूप्रेशर के हिसाब से ये हमारी चेस्ट है, ये हमारा गला है और यहाँ पे नोज़ है। तो इस एरिया को मैंने जैसे अभी रेड कलर से मार्किंग किया हुआ है, ऐसे मार्किंग करेंगे परमानेंट कलर से रोज़ सुबह, और सेकंड डे चेंजेस देखिए। थैंक यू। ये और ऐसी अन्य बीमारियों को घर बैठे आप कैसे ठीक करें, ये हम आपको सिखाएंगे। अधिक जानकारी पाने के लिए हमें व्हाट्सअप करें। हमारी व्हाट्सअप की लिंक चैट बॉक्स में और आपके डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, कृपया ज्वाइन करें। थैंक यू।